आप थोड़ा रेडी हो जाइएगा, अब लगेगी बोट। आपने कहा अब थोड़ा, मैं बोल रहा हूँ थोड़ा तो आगे निकाल दें। उतरेंगे क्या? हाँ अभी हम हिलेंगे। नहीं उतरेंगे। हाँ उतरेंगे, यहाँ से आगे नहीं जाना है? आगे नहीं जाना है। तो चल उनकी बोट के लिए जगह छोड़ दे, उनकी बोट के लिए जगह छोड़ दे तो आगे ले ले, उधर पोल के पास। इधर इधर ले ले इधर। अरे उनकी बोट के लिए जगह छोड़, जल्दी हटा, उसके लिए जगह छोड़ दो घुमाने के लिए। मैंने बोला लाइट रहना। विजेंद्र आराम से घुमा दो। ये खोलना बेटा आएगी। हाँ इस साइड में आगे ले चलो। इनको लगा दो तो साइड में। हमको लगा दो भाई। Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.